पहले ये वीडियो देखो फिर इसके फानी कमेंट करते हैं। कौन कहता है बिना हाथ के ताली नहीं बज सकती, गान से भी बज सकती। प्यारी समझ गई। 14 इंच तो आराम से रह सकती है। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? संस्कार तो कूट कूट कर भरी है। नहीं, झूठ बोल रहा